हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप लोगों को मैं आज एक नया वीडियो लेके आए हैं जो छोटा सा ही है। उसके लिए आप लोग ध्यान देंगे। इसका नाम है सीतोपलादी चूरन। सीतोपलादी किस काम में आती है, क्या फ़ायदा होता है, इसके बारे में मैं आप लोगों को अभी बता रहे हैं। मेरा ये वीडियो सुनने के पहले आप लोग सब्सक्राइब ज़रूर करें, आगे कमेंट भी करें। इसके लिए मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ये सीतोपलादी चूरन जो है आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, कोई नुकसान नहीं है। जबकि एलोपैथिक में लोग सांस के लिए, खांसी के लिए खाते हैं, उसे नुकसान करता है, फ़ायदा नहीं करता है, तो नुकसान कर ही जाता है। तो ये इसके बारे में बताएंगे किस किस के बीमारियों में काम करेगी। ये एक धातु छीड़ता के लिए ये काम करेगी, और पुराना बुखार में काम करती है, दमा में करेगी, अरुचि में करेगी, और जो है पित्त विकार में ये करती है। और दोस्तों ये हाथ पैर के जलन के लिए विशेषकर ज़्यादा काम करती है। सांस के लिए तो है ही, जिसकी खांसी नहीं ठीक होती है उसके लिए इसको हम देते हैं सुबह और शाम। आधा चम्मच सुबह, आधा चम्मच शाम को देते हैं। वो भी शहद के साथ पिएंगे तो ज़्यादा फ़ायदा करेगी। ये दमा के लिए है, पुराना अगर बुखार है तो उसको कवर कर लेती है। पित्त विकार में काम करती है, जैसे किसी को उल्टी महसूस हो, जलन होता हो छाती में, खांसी ठीक नहीं होती है, सांस चलती है, साए साए आवाज़ करती है, तेज़ी से चलती है, उसके लिए ये बहुत कारगर दवा है। दोस्तों इसको यूज़ ज़रूर करें। इसके साथ एक आइटम और मैं देता हूँ, मेरा आजमाया हुआ है, तालीसादी चूर्ण है। तालीसादी चूर्ण ये जो है ये भी ऐसे ही पीना है मध के साथ। तालीसादी चूर्ण और ये सीतोपलादी चूर्ण दोनों मिला करके देने से ज़्यादा बेनिफिट और जल्दी रिलीफ मिल जाता है। इसके लिए मैं लाया हूँ। ये आपको सनातन आयुर्वेदिक फार्मेसी कंपनी की बनी हुई है, इसको देता हूँ। और ये सीतोपलाद भारत फार्मेसी की बनी हुई है, भारत आयुर्वेदिक फार्मेसी। इससे ये कारगर दवा हो गई है। दोस्तों इसको आप लोग ज़रूर आजमाएं। ये कम से कम 15 दिन में पूरा असर अपना दिखा देती है कि फ़ायदा हो रहा है। दोस्तों एकदम ठीक होने के लिए आयुर्वेदिक दवा थोड़ा टाइम लेता है, लेकिन जड़ से ठीक करेगा। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। प्यारे दोस्तों इसको आप लोग ज़रूर आजमाएं और अपने दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को शेयर ज़रूर करें, ताकि सांस की बीमारी उनका ठीक हो जाए। आगे दोस्तों मैं आप लोग स्वस्थ रहें और सुखी रहें, इसके लिए आगे आपको फिर नया नया प्रोग्राम लाएंगे। तब तक के लिए आप लोग इंतज़ार करें। आप लोगों का धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।